बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, भाई हाई ठीक ठाक हो। अभी से में सुबह सुबह मैं वीडियो बनाने पाऊँ दोस्तों। भाई इतनी सर्दी है यार, अभी बाहर जा रहा हूँ मैं आज ना दोस्तों। अभी लिल्ली में जा रहा हूँ ना दोस्तों, मैं अभी लिल्ली जा रहा हूँ। अभी थोड़ा काल भज गया ना बुढ़ी दिलेंदा पास दोस्तों, और थोड़ा चुका ना दो टोटे हो गया है भाई, दो टोटे हो गया है ना दोस्तों। अभी जा रहा हूँ लिल्ली तो वजह पाने तो वजह पाएंगे ना क्या कम हो ना उधर वीडियो दिखाएंगे तो अभी ले ली तो अभी वजह पाएंगे ना भाई को वजह पा तो थोड़े चे भज गया तो दो छोटे हो गए ना दोस्त। कार ना इन बड़ी यार थोड़ा भन छोड़ी यार, साढ़ा कम भन छोड़ी यार, इतना कम आ साढ़ा कितनी बुढ़िया दलियां ना नहीं भजा तो दो चार मैं छट्टा मारी ना दोस्तों तो भज गया यार पीड़न देना तो बड़े से भज गया यार। चल दें भाई दोस्तों, भाई मिलते हैं। अली साहब कॉल की है तो भाई कितनी है भाई लिल्ली लाना तो चलो और कम कौन ऐसा कि पता नहीं क्या रखा पर तो कम हो ना क्या अभी तो दिखाएंगे ना वीडियो तो चलते हैं दोस्त। जल एक दोस्तों भी हमें बूढ़ साहब आ गया है तो पीरन दे गए वाह तो चलते भाई दोस्तों अभी दिखाएंगे। चलते भाई ठीक है बंदा ये बॉडी में बच्चे देने बताने नहीं है लेकिन अभी मोटा होने कुछ वैसे और मोटा नहीं होते देखो नहीं मारना तो बॉडी में बहुत कोई ठीक है कौन कभी नहीं होता है अपना टाइल पाया हो टाइल पाया हो हां तो जा जाने तो निकलो तो कोई नहीं चालिए पा जाओ चालिए नहीं चालिए कौन होने पता नहीं गाड़ी आ जाओ बड़े तो बात कहा जी उनके करो बड़े जो के मदद करनी तो दफा है ना गोश्त भर दो ये गोश्त कुकड़ा दा और देखो कुकड़ा दा गोश्त है और ये गोश्त बेच दें कुकड़ा दा बड़ा के और कितने पनी कितने दा 400 दा पनी कितने दा ये देखो दोस्तों भैया ना अभी नु शाम पैगी ना अब मैं घर आ रहा हूँ मैं इतने ना अभी लिल्ली की बस यार थोड़ा देर थोड़ा ही बच गया ना दोस्त बहु ऐसे है ना हो यार बहु भाज के ना वो थोड़ा बच गया है अभी थोड़ा पानी का भाई ना कल आवा है थोड़ा अपना चाह कराए तो थोड़ा भी ना चालो ना काढ़ा भी तैयार करो उनके बाद वो भी इन्ना काल चालो सा कुकर भी है गोश्त पकाने वाला नहीं होता कुकर और कुन्नी पकाने वाला वो भी ख़राब हो गया ना दोस्तों। वो भी न भी आकर कल चाह कराई दोस्तों तो अभी ना बहुत सामा पै गए अभी सामा पानी पिए बाहर अभी लगता मौसम ठीक है तो अभी अभी बदल ही जाए तो ठंडी ठंडी हवा गुली है तो ये देखो ये सामने देखो यार देखो मौसम बड़ा पारा है ये देखो दोस्तों ये देखो भाई इतनी मौसम बड़ा ख़राब है ना भाई दोस्तों पनी धूप चढ़ती नहीं पई दोस्तों तो वीडियो अच्छा लगा चालू सलाई नहीं की तो चालू सलाई कराए कल वीडियो चलते लो ला फिर दवा जा रखा है।